तारे आदि लोले अखियां चखोले असी सजना लव यू जिंदगी आया ही था वे. तो मैंने सुना और मैंने बोला कि आए मैंने कितना बकवास गाया. और जब आप किसी शादी पर जाती हैं और ब्राइडल एंट्री पे दिन शगना दा प्ले होता है तो व्हाट्स योर रिएक्शन? ये योर करंट मैन क्रश धोनी. दिस मीन रॉयल के दिल की रॉयल्टी इसके पास है यार. होना चाहिए, दिल टूटना नहीं चाहिए. इट्स नॉट इजी. बहुत सारी चीजें आपके दिमाग में चल रही होती है एंड देन यू समटाइम्स यू फेल टू एक्सप्रेस इट. मैं वैसे ही बहुत इमोशनल इंसान हूँ. हम दोनों करते अलग तरीके से हैं बट है हम सिमिलर, इसलिए हमारी लड़ाई भी ज्यादा होती है. व्हेन यू सी अ रेड फ्लैग? मुझे नहीं दिखते. हम देख रहे हैं इंडिया का नंबर वन म्यूजिक एंड यूथ चैनल मस्ती बन्ना पे खिदमत में हाजिर. मेरा नाम अभिनंदन सिंह और आज के आर्टिस्ट को इंट्रोड्यूस करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, शादी में साथ फेरे हो या ना, ब्राइडल की एंट्री पे अगर दिन शगना दाना प्ले हो तो वो शादी कबूल नहीं होती. बिकॉज हमारी जो आर्टिस्ट हैं उनके पास रॉयल्टी है सभी राजाओं को उनकी हीरे नीरे देने के लिए. एंड दैट्स व्हाई दे से love you zindagi, love you just a little. Thank you so much. Yeah. That's quite an intro. Yeah, thank you so much. So hamari artist hamari Jasleen Roy ke liye zordar taaliyan ho jaye everybody. Thank you so much. So Jasleen, pehli baat, you've been trending everywhere. Log insta pe trend karte hain, aap to shaadiyon mein bhi trend kar rahi hain. I think koi aisi jagah nahi hai jahan pe aap trend nahi kar rahi hain. So how lucky you feel, because I have seen your journey. I remember 10 years back jab pehla gana aaya tha, I had called Justine and she was sleeping and then he was like let's do the interview aur finally 10 saal ke baad hum log mil rahe hain aaj. So yes, it's also been a great journey, but I think it's great to see you grow so much. Thank you so much. It means a lot, like because you mentioned 10 years ago 10 saal hue. Yeah, 2014 ki baat. Acha, wow. Yeah, it's means like a long time. And मैंने आपको actually नींद में बोला होगा करते, मतलब मेरी tension थी but मैं भूल गई. But no, it feels great that so many people have loved song after song and they've made it a part of their story, their weddings. So you know when the song becomes bigger than the situation or the brief that you've gotten for a film, so that's a victory. आपको नहीं लगता कि जो गाने की रॉयल्टी है उसके साथ आपको जो शादी में गाना प्ले होता है और उनकी दुआओं की रॉयल्टी भी मिलनी चाहिए? Of course, I think सबकी ब्लेसिंग्स और दुआ तो लगती है. आई एम सो हैप्पी दैट पीपल व्हेन पीपल मेक यू पार्ट ऑफ दिस स्पेशल डे, लाइक वेडिंग्स आर सच अ स्पेशल इवेंट इन पीपल्स लाइव्स एंड यू फील सो ओवरवेलम्ड एंड सो इमोशनल एंड इट फील्स वेरी लाइक आई डोंट नो, इट जस्ट फील्स ग्रेट. Amazing, hanagi just thi hui nahi hai. We'll come to that. I'm sure a lot of people have this question. But before that, we'll talk about your latest track, jo I hope, fingers crossed, again will be trending like Heeri and all the other tracks. Asi Sajana, Punjabi meaning hai ki hume no tayar hona hai, you know, get ready for someone. So if you could explain about. Asi Sajana means like us, two lovers, right? The song is about love. It's about love in every form. Sometimes आपको travel करने में अच्छा लगता है, sometimes you feel happy just driving around, गेड़ी लगाने में अपने friends के साथ. It's a Punjabi word. Yeah, गेड़ी. Why you aimlessly? Yeah, with music on full volume. And कभी आपको अच्छा कुछ आपकी favorite dish खाने में अच्छा लगता है, और sometimes you like to sleep. Or sometimes you just love spending. No, I don't. Sometimes you love spending time with your dogs or like. So that the song is about just doing every little thing that you love doing, and it's just that those happy moments, and you know, like just traveling, it either you're on the beach or the mountains, anything that just makes you love life. That's the song, and it could be just you doing that, or you could be doing that with your favorite person. So it either you could be or Asi Sajana. Or you could be doing it with your partner. Yeah, it could be, you know, also self-love in that way. Yeah. Right. So, मैं हमेशा से सोचता था कि जस्टीन के इतने रोमांटिक गाने होते हैं. आपकी लाइफ में रोमांस ना भी हो, आफ्टर लिस्टिंग जस्टीन यू फील लाइक कि नहीं भाई जिंदगी में कोई होना चाहिए, दिल टूटना चाहिए एक बार. यार होना चाहिए, दिल टूटना नहीं चाहिए. It's not easy. Heartbreaks are never easy. I never wish
that one anyway, था किसी का ना so while I was researching yeah. about it so मैंने देखा 8 July born I'm like okay Cancerian ये तुम्हारे खून में है because I'm also a Cancerian so yeah romance everything you know yeah. The tenderness, sensitivity, बहुत सारी हम सिर्फ अपनी तारीफ करते रहेंगे people will be like कितने needy होते हैं कितने clingy होते हैं नहीं क्योंकि तो कह रही हूँ ना हमारा right है emotional होते हैं emotional तो clingy नहीं होते तो I'm sorry आप cancerian नहीं हैं चलो of course you know तो you know that's also your trait आपके गानों में जो purity है वो दिखती है you know आपकी आवाज़ से that slow tone that you use I don't know the right term you say मगर वो बहुत अच्छा लगता है एंड देन बट वी वांट टू नो योर ऑडियंस योर फैंस वुड लव टू नो कि इतना प्यार रोमांस कहाँ से आता है डिस्पाइट बीइंग अ कैंसेरियन ऑफ कोर्स मैं वैसे ही बहुत इमोशनल इंसान हूँ तो मेरे को आई थिंक आई जस्ट लव लविंग एंड अब मैं अपनी हाँ टू मच लव या सो एंड आई एम वेरी एम्पथेटिक आई हैव अ लॉट ऑफ एम्पथी एंड आई एम वेरी सेंसिटिव पर्सन सो sometimes it's the other people's pain that I express through my songs. Like Ranjha. Wow. जब रांझा आया था तब मैंने ऐसा कुछ हार्ट ब्रेक एक्सपीरियंस नहीं किया था इट वॉज माई बेस्ट फ्रेंड हु इज लिविंग विद मी उसका बहुत लाइक शी वॉज गोइंग थ्रू वेरी वेरी हार्ड टाइम तो उनका हार्ट ब्रेक चल रहा था तो इट वॉज हर फीलिंग्स दैट जस्ट कंज्यूम मी एंड रांझा केम आउट एंड आई एम श्योर लाइक शी मस्ट बी गोइंग थ्रू टेरेबल टाइम बट आई एम जस्ट सेइंग दैट इट जस्ट हर फीलिंग्स आर चैनलाइज And Ranjha was born, so it. बहुत सारे रांझे were also born for the हीरिये और कितनों के घर बसे रांझे तो एक्चुअली हीरिये ने. All thanks to Jasleen Roy. Thank you. And I'm sure you know the emotions हैं जो आपके गाने में दिखते हैं. That's of course one of the very important traits. मगर सजना गाने में आपके गाने कहीं ना कहीं अलग होते हैं हमारे गाने से. तो असी सजना how different is this track from other track? It's very different from everything that I've done. मतलब अभी तक मैंने काफ़ी तरह के गाने किए जैसे मैंने नजदीन सारे जब किया तो एक प्रॉपर आउट एंड आउट डांस पंजाबी सॉन्ग लाइक ऑन द डांस फ्लोर देन आई डिड या देन आई डिड खो गयम कहा जो एक अकूस्टिक एंड वेरी लाइक सोलफुल मेलो सॉन्ग देन आई डन सॉन्ग्स लाइक हीरिए और रांझा दे वेरी डिफरेंट एंड देन आई डन संग रही ऑल्सो विच इज लाइक अ लव बैलेड ऑफ सॉर्ट्स एंड नाउ असी सजना इज A very different in terms of like sonically, काफी अलग है और it's a I in my head it was the perfect summer song कि मतलब लोग पहाड़ों पे जा रहे हैं और like they just going out on family trips or trips with friends. Only North Indians can understand this for Mumbai guys. No. Yeah. So how do you compose your songs? मतलब it's like I'm sure you must be a night owl. रात में नहीं नहीं मैं नहीं night owl नहीं but I'm flexible हूँ मेरे को actually जैसे आप बोल रहे थे मेरे को actually सोना पसंद नहीं है इतना दिन में तो बिल्कुल पसंद नहीं है मेरे को अगर मेरे पास एक सुपर पावर होती तो मैं दिन और स्ट्रेच कर देती ठीक है रात कम कर देती तो मेरे को दिन बहुत अच्छे लगते हैं मुझे लगता है कि मैं जल्दी से उठूँ और अपना डे स्टार्ट करूँ आई हैव माई कप ऑफ कॉफ़ी एंड यू नो गेट ऑन विद द डे और जब रात होती है तो मेरे को लगता है कि अच्छा सोना पड़ेगा मेरा मैं सब तुम किससे ऐसे होंगे कि जब भी मैं जसवीर से बात कर रहा हूँ इनफैक्ट माई लास्ट रेडियो इंटरव्यू शी वाज स्लीपिंग एंड दैट्स स्टिल ऑन एयर आई थिंक मैंने जसवीर को भेजा शी वाज लाफिंग आउट लाउड ये क्या नो मेरे एक्चुअली दोस्त है जो मेरी बेस्ट फ्रेंड आई वाज टॉकिंग अबाउट जिनकी वजह से रांझा बना था शी लव्स टू स्लीप मैंने बहुत उसको मतलब ऐसे बोलो कि सो जा वो सो जाइए तो मेरे को ऐसे कोशिश करनी पड़ती कि चल अच्छा आप सो जा ठीक है अभी सोने का टाइम हो गया तो हम जब सब साथ में ट्रिप्स पे जाते हैं तो माय फ्रेंड्स गिव मी कॉफ सिरप ओह माय गॉड यू आर इंसोमनिक फॉर योर फ्रेंड नो आई जस्ट वांट टू स्लीप एंड आई जस्ट वांट टू लाइक कि कुछ मतलब कुछ भी नहीं भी करते अपने बैठे रहते बट सोना क्यों है सोना क्यों दैट्स गुड मुझे आज ये रियलिटी पता चली जसलीन की बाकी जसलीन को देख के मुझे लगता था कि शी इज ऑलवेज इमोशनल ऑफ कोर्स ही इज अ कैंसेरियन एंड जो गाने दिए हैं उस हिसाब से आप सोचते हो एक पिक्चर माइंड में बनती है बट नाउ आई सी दैट शी इज आल्सो वेरी जॉली हैप्पी गो लकी बट मुझे लगता है पिछली बार शायद 18-19 साल पहले गुस्सा किया होगा ऐसा देख के लगता है जसलीन नहीं नहीं रॉयल साहब आई थिंक प्लीज हमें आप कमेंट में बताइए सो यू आर वेरी अग्रेसिव पर्सन आई कैन
यू कैन बी सब कुछ एस्ट्रोलॉजी में डाल दो सन साइन सॉरी दिस इज लाइक हार्डकोर कैंसेरियन शो मुझे नहीं एक्चुअली समटाइम्स आई कैन बी प्री ऑक्यूपाइड माय माइंड एंड लाइक बीइंग अ क्रिएटिव पर्सन बहुत सारी चीजें आपके दिमाग में चल रही होती है एंड देन यू समटाइम्स यू फेल टू एक्सप्रेस इट बट आई यूज्ड टू बी रिएक्टिव नाउ आई एम रियली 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 वर्क्ड ऑन इट खैर वो मैंने भी काम किया है आपसे भी टिप्स लेनी पड़ेगी हमें इसको लेके जस्टिन कभी लाइफ में ऐसा होता है कि यू नो ऑफ कोर्स आर्टिस्ट की लाइफ में ऐसा होता है शायद आपको देख के लगता नहीं होगा लोग इनको स्पेशली ऑन इंस्टाग्राम और किसी ने सडनली गाना प्ले कर दिया लव यू जिंदगी सो हाउ डज इट फील आई मीन डू आल्सो लिसन टू योर सॉन्ग्स फॉर मोटिवेशन समटाइम्स आई डोंट नो माय सॉन्ग्स एट ऑल पता नहीं मेरे को जैसे वो बोलते ना हलवाई अपनी मिठाई नहीं खाता क्या एग्जांपल दी है मैं मतलब मैं अपने गाने नहीं सुन सकती हूँ क्योंकि मुझे फिर ना काम याद आता है कि यार अच्छा इसलिए ये था उसे वो था आई समटाइम्स आई जस्ट लाइक एज अ नॉर्मल ह्यूमन बीइंग समटाइम्स आई जस्ट वांट टू डिटैच फ्रॉम डजंट मीन दैट आई डोंट लव म्यूजिक आई लव म्यूजिक इसलिए मैं इतनी मेहनत करती हूँ और गाने बनाती हूँ बट कभी कभी जैसे गाड़ी में बैठी हूँ मेरे दोस्त मेरे गाने चलाते तो नहीं क्योंकि मुझे मन है मैं कुछ और सुनूँ किसी और के गाने किसी और की प्रेफरेंसेस नया क्या चल रहा है और लोगों को क्या अच्छा लग रहा है एंड आई ऑल्सो वॉन्ट टू जस्ट नॉट थिंक अबाउट म्यूजिक कि मेरे को मत बताओ कि क्या चलाना मेरे को मत बोलो कि यार तू चला गाने मैं नहीं कर सकती तो हमें कभी आदत होती है कि यार हमें अपनी चीज़ में खामियाँ दिखती हैं आपके गाने ऑलरेडी देर लाइक सुपर डुपर हिट बावजूद उसके जब जसलीन अपने गाने कई बार सुनती है आपको लगता है यार इसमें मैंने ना सुर पकड़ा नहीं इसमें ये रह गया स्टिल फील होता है ऑफ कोर्स होता है जब लव यू जिंदगी आया ही था तो मैंने सुना और मैंने बोला कि यार मैंने कितना बकवास गाया है अरे तो मैंने अमित सर को मैसेज किया ज्वेदी सर ही इज कंपोजर सॉन्ग मैंने उनको मैसेज किया सर कैन यू पुल डाउन द सॉन्ग मैं प्लीज एक बार फिर से रीड अप कर लेती हूँ बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है आई मैड बिल्कुल अच्छा है शांति से बैठ जाओ उधर आई जस्ट एंजॉय द राइड सो ऐसा मुझे लगा था मैंने बहुत खराब गाया ओह माय गॉड दैट्स अमेजिंग यार बट इनको उस गाने में खामी लग सकती है पर हमें पूछ देंगे निशाने से रोड पे घूम रहे हो वेट वाज लाइक यस लाइक क्या करूं इज लाइक कर दे मैसेज कर दे एंड देन आई मैसेज एंड इज लाइक नो यू आर ओवरथिंकिंग नाउ जस्ट चिल फॉरगेट अबाउट इट एंड ऑफकोर्स यू नो आपके गाने जो हैं स्पेशली हीरिए वो इतना ट्रेंड किया था कि मतलब 24 घंटे मेरे माइंड में वही बजता रहता था हीरिए हीरिए आई एम नॉट अ ग्रेट सिंगर दो आई शुड नॉट बी सिंगिंग बट सो शादियों में आप ट्रेंडिंग हैं इंस्टाग्राम पे आप ट्रेंडिंग हैं तो जस्टिन कैसे कर लेती हैं आई एम श्योर असी सजना भी ट्रेंड होगा इससे सो हाउ यू डू इट आई एम श्योर इट्स ऑडियंस का लव प्यार धुन No, no, I'm very blessed and I feel very grateful that all the songs have done so well, most of the songs. And Asi Sajna is also touched with, right, as we speak, is trending on Instagram and YouTube. So, mujhe nahi pata main kaise karu, but I don't know, I just try to give it my all. Main last minute tak kuch na kuch sochte rehti hu, kya karu, and I'm blessed to have such an amazing team, my managers, my people who direct my videos, people who market my songs. So, compose karne ka art ka koi formula nahi hota, it just comes to you. And I think it's maybe my parents' blessing. My dad is very, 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 very spiritual. Wow. So are you, I'm sure. हाँ मतलब वो अलग तरह से करते हैं मैं अलग तरीके मेरा हम दोनों करते अलग तरीके से हैं बट है हम सिमिलर इसलिए हमारी लड़ाई भी ज़्यादा होती है बट आई थिंक इट्स देयर ब्लेसिंग अदरवाइज बिकॉज आई एम सेल्फ टॉट आर्टिस्ट तो मुझे नहीं लगता कि मुझे भी नहीं समझ में आता कि ये कैसे हो रहा है ऑफ कोर्स यू नो शी स्टार्टेड एट द एज ऑफ 18 रियलिटी शो में उससे पहले ही तो मुझे लगता है कि शायद जब पैदा हुई थी तो पहली बार दूध की बॉटल इन्होंने गिटार पकड़ी थी that's really, you know, agar aaj log dekhte hain at such a young age, maybe 32, you know, she's so successful. That's of course, you know, you started really early and it's your hard work, it's your luck, it's a cancerian blessing too. Of course, Jasleen, bahut ranjhaon ko aapne unki heer dilwai hai. Shaadiyon mein logon ke ghar base hain, din shagna mein entry hui hai. मगर जसलीन रॉयल के दिल की रॉयल्टी किसके पास है अभी तो किसी के पास नहीं है यहाँ पे मेरे जो डॉग्स बैठे दो अभी उन्हीं के पास है as single as it gets high five यार कितनी सिमिलैरिटी है सो 2.2 मिलियन फॉलोअर्स जो है जसलीन के आज आप चैन की सांस ले सकते हो
सो वेल जब आपकी शादी होगी आई एम श्योर यू नो हर एक लड़की लड़का इमेजिन करता है व्हेन दे गेट मैरिड, आपकी ब्राइडल एंट्री पे कौन सा सॉन्ग आपने सोचा या स्पेशली कंपोज किया उसके लिए या दिन क्या पता कुछ और गाने बट ऑफ कोर्स यू नो योर फैंस वुड लव टू नो व्हाट काइंड ऑफ गाय जस्टिन वुड डेट जिसको आप अपने दिल की रॉयल्टी दोगे. आई थिंक ही शुड बी काइंड अगर अ गुड लिसनर आल्सो लाइक कम्युनिकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट टू मी राइट एंड शुड हैव हिज ओन लाइफ लाइक अपने पैशंस होने चाहिए एंड और क्लिंगी हो नहीं मैं तो आई एम अ प्राउड क्लिंगी सो या दैट विल बी गुड. दुनिया जस्टिन रॉयल का म्यूजिक सुनती है, जस्टिन किसका म्यूजिक सुनती है? सबका म्यूजिक सुनती हूँ मैं. अभी जैसे मैं एक सॉन्ग है जिसके बारे में मैंने पोस्ट भी किया था, सुकून, हसन और रोशन एक आर्टिस्ट है, उन तू झूम मेरे को बहुत अच्छा लगा था खूबसूरत पाकिस्तान से. एंड और किसका सुनती हूँ, कोल्ड प्ले सुनती हूँ, वन डायरेक्शन सुनती हूँ, लकी अली सुनती हूँ, रहमान सर म्यूजिक. By the way, unfortunately, बदोबती जो है वो हटा दिया गया YouTube से. या अभी मैं जस्ट देख के आया हूँ. Why? I don't know यार, बहुत दुख हुआ मुझे. दिल से बुरा लगा अंकल के लिए. Sir, but it was trending and I also came across it. So, what's your secret sauce, Justine? Because आप इतने super hit back to back manage करती हैं देने के लिए. Of course, it's luck. But then, what do you think, according to you? मैं मतलब मैं बोलती हूँ मैं सोती कम हूँ. Okay. Now I get convinced. Syrup kyun aapko pilate hain? This type of fun word, Jasleen. One thing royal about Jasleen Roy. My heart. Oof. Ye trend ho raha hai wala jawab. Kyunki aap khud itni romantic hain, to kaun sa gana Jasleen apne special someone ko dedicate karengi from your list? From my list, I think Sanreyo. Agar apna nahi karu to if the world was ending. ही रिये सीक्वल में आप किसके साथ रोमांस करना चाहेंगी? दुलकर. रुक जाता ना वो बैठे हुए अभी साथ ही है. और ये सवाल फिर से जानना चाहेंगे कि अपनी शादी में कौन सा गाने पे ब्राइडल एंट्री करेगी जस्लीन? अभी तो टाइम है, ऑनेस्टली नहीं लगा. आई हैव नो क्लू. लेट्स सी व्हाट हैपेंस. लेट्स सी, शायद कुछ और बढ़िया क्रिएट हो जाए. दिन शगना था पार्ट टू. लाइफ शो आर्टिस्ट हो या फिर प्लेबैक ज्यादा एंजॉय करते हो? It goes hand in hand. अगर playback नहीं करेंगे तो live shows में क्या ही बजाऊंगी? So and also you need a break. So it's yes a cycle. Your current man crush? I have a lot of respect for Dhoni. Okay. Also another Cancerian. Oh yeah. हमारे साथ बीच में यार 7 July. And I love. I'm a hardcore MS Dhoni fan. Yeah, I'm a fan. Yeah. Woman crush? मतलब क्रश नहीं, ऐसे लगा वो नॉट ऑन रिस्पेक्ट फॉर प्रियंका चोपड़ा. मैं नहीं बोलूंगा बट यार या बट शी इज अमेजिंग, शी इज वेरी इंस्पायरिंग एंड व्हाट शी इज डन एंड आई फील लाइक शी हैज अ लॉट ऑफ हार्ट एंड शी इज आल्सो वेरी स्ट्रांग. सो लाइक शी मूव्स विद, शी कॉन्कर्स विद अ लॉट ऑफ लाइक काइंडनेस व्हिच आई फाइंड वेरी वेरी इंस्पायरिंग. अनडाउटेडली एज अ गाय यू नो शी इज द फर्स्ट वुमन दैट रियली इंस्पायर्स मी. सो आई थिंक आई टोटली अबाउट द सेम. टर्निंग पॉइंट ऑफ जस्लीन्स लाइफ? इसका एक बार वर्ड में नहीं दे सकती. मेरे को लगता है कि वो हर एक छोटा टर्निंग पॉइंट लीड्स टू अ बिगर टर्निंग पॉइंट. लाइक जब इंडियाज़ गॉट टैलेंट हुआ या फर्स्ट फिल्म सॉन्ग मिला प्रीत, और फिर फर्स्ट फिल्म एज अ कंपोजर बार बार देखो, देन रांझा गेव मी अ लॉट ऑफ रिकग्निशन एंड फ्रॉम दैट आई गॉट हीरे. सो इट्स ऑल कनेक्टेड एंड आई कांट गिव यू वन टर्निंग पॉइंट. व्हाट्स योर मोटिवेशन मंत्र? मोटिवेशन मंत्र मैं अब आई हैव बिग ड्रीम्स आर लाइक आई एंड आई हाँ एम्बिशियस विजन भी या लाइक आई वांट टू अचीव अ लॉट, आई वांट टू गिव अ लॉट एंड सो दैट कीप्स मी गोइंग. आई लव टू सपोर्ट अदर पीपल आल्सो एंड आई लव टू स्प्रेड लव एक्चुअली. सो इट जस्ट keeps me going. Yes, aur yehi agla gana hai Asi Sajna Bhi, that's about love. Yes. Look at me, the marketing. So now, Jasleen, it's time for emoji game, theek hai? Jasleen ka favorite emoji? Actually, it's mein nahi hai, but mera aise favorite eyes rolling hai. Ek baar please karke dikha de gap. But otherwise, I would say like this. Most ye use karti hain.
और जब आप किसी शादी पर जाती हैं और ब्राइडल एंट्री पे दिन शगना का प्ले होता है तो व्हाट्स योर रिएक्शन? माय रिएक्शन इज ऑफ कोर्स यस व्हेन अ कैंसेरियन मीट्स अनदर कैंसेरियन दिस इज अस भाई जस्मीन इज एंग्री. हालांकि वो लगता है कि 18-19 साल में कभी गुस्सा नहीं हुई है नहीं मैं गुस्सा होती हूँ. तो मैं क्या करती हूँ, तो मैं अपने आप को बोलती हूँ कि भाई शांत हो जा, डोंट से एनीथिंग कंट्रोल, डोंट रिएक्ट. एक्सक्लूसिव जस्टिन की साइड, पहली बार हमारे शो से तारे वस्ती में यू कैच. ओके, व्हेन योर क्रश इज नेक्स्ट टू यू एंड उसको पता ना हो बट आपको पता है कि क्रश पास में है, सो व्हिच इमोजी? अच्छा, मुझे पता है और उसको नहीं पता. दिस ओनली दिस. इसको बताना हो बटरफ्लाइज, बट बताना हो तो ऑफ कोर्स लव वाला. दिस ओनली या क्वाइट क्यूट है. व्हेन यू सी अ रेड फ्लैग? मुझे नहीं दिखते. ये जवाब बहुत डीप था. दिस वाज द डीपेस्ट आंसर वन कैन एवर गेट. मुझे रेड फ्लैग नहीं दिखते, हाई फाइव मुझे भी नहीं दिखते यार. तब तो एक है ना जिसमें इसकी आंखें नहीं है, वो नहीं है, कुछ नहीं है, वो जब दिखता ही नहीं है. एंड व्हेन यू सी अ ग्रीन फ्लैग? आई एम अ ग्रीन फ्लैग. यू आर अ ग्रीन फ्लैग यार. आई एम अ पिंक फ्लैग राइट नाउ वेयरिंग यू. आई थिंक वेरी वेल प्लेड जस्टीन. थैंक यू. पर आ गया, पर जाने से पहले बिना मस्ती से भी, मगर उससे पहले वेरी क्विकली, योर ऑडियंस ऑफ कोर्स वुड लव टू लिसन टू योर ट्रैक सजना, सो लेट्स हियर एन आउट. लिंग ले जावे जंगल वे सहराते सफर ते उच्चिया पहाड़ा ते सफरे दा तार वे हस दिया शमाओ खिल दी सहर वे नाल नाल तेरा होवे बात ते सर वे यारिया वे नाया तेरे नाल पक्किया वे रजिया न तेनु तक तक अखिया वे जुड़ गया नाल तेरे तारा दिंदिया वे जुड़ गया नाल तेरे तारा दिल दिया तारे आ दिलों अखियां च खोल असी सजना एक दूजे विच हो गए इश्क दे हो गए असी सजना सुना आपने अगला इंस्टाग्राम पे ट्रेंड होने वाला ट्रैक असी सजना पर वाइन वी डिज इट. थैंक यू. Thank you so much. It was so lovely to have such great conversation. Thank you. Same here. I really enjoyed it. Really? The games also. Yes. Thank you so much. Of 10 saal ke baad finally. From Preet to Asi Sajna. Abhi fast karenge. Isi saal 10 saal. 25-30 karenge. Right. Jane se pehle just we have this ritual to have a masti selfie. So let's have it.